ये लीजिए आपके लिए बहुत ही प्यारा शायरी, ज़रा ध्यान से सुनिएगा ना, क्योंकि मैंने इस शायरी को सिर्फ और सिर्फ आपके लिए बनाया है। चलिए फिर शायरी स्टार्ट करते हैं बिना समय को गवाए। ये लीजिए, वक्त बदलता है ज़िंदगी के साथ, कि वक्त बदलता है ज़िंदगी के साथ, ज़िंदगी बदलती है वक्त के साथ, वक्त के साथ। वक्त नहीं बदलता अपनों के साथ। ये लीजिए, कि वक्त नहीं बदलता अपनों के साथ, बस अपने ही बदल जाते हैं वक्त के साथ। ये लीजिए, बस अपने ही बदल जाते हैं वक्त के साथ। मोहब्बत का कोई मुकाम नहीं होता, वो जो रास्ता होता है ना ही खूबसूरत